हेलो फ्रेंड्स, ये है लखनऊ का आलमबाग, जहाँ से मैंने अपना कैब बुक कराया। तो अभी वो रास्ते में आता होगा, 5 मिनट दिखा रहा है टाइम। अब यहाँ से मैं जाऊँगा सीधा एयरपोर्ट, और वहाँ से मेरी 140 की गो एयर से फ़्लाइट है दिल्ली। वेरी एक्साइटमेंट, फर्स्ट टाइम है फ़्लाइट से। तो चलिए आगे आगे देखते हैं। ये रही मेरी कैब। So let's go to the airport. So finally arrived at Lucknow airport. This is out area of the Lucknow airport. Let's go inside. So this is the counter. From here I will get my boarding pass to go air flight. I'm going towards gate number 2 to the waiting lobby. I think so. I got my. Hello everybody once again. तो अभी मैं बैठा हुआ हूँ वेटिंग लॉबी में, जो कि इंटरनेशनल फ्लाइट की वेटिंग केबिन है। क्या करूँ यार, नीचे भीड़ इतनी ज़्यादा है। अभी चेकिंग प्रोसेस तो मेरी 10 मिनट में सारी कंप्लीट हो गई है। अगर आपके पास लगेज है तो 3 स्टेप में होगी, नहीं तो 2 स्टेप में चेकिंग प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। 2 घंटे पहले ये बुला लेते हैं, आई डोंट नो व्हाई। मेरे 10 मिनट में हो गई, अभी बोर हो रहा हूँ। 140 की फ़्लाइट है। अभी तो बस ऐसे ही खाली बैठा, सोचा आप लोग को बता दूँ कैसे कैसे हुआ है। वेरी इजी, हार्डली मेरे 10 मिनट लगे, कोई टफ नहीं है। बड़ा एक्साइटेड हूँ, फर्स्ट फ्लाइट है। और बस लेट्स सी, आगे और दिखाता रहूँगा। यार ये ना 10 मिनट से ऐसे ही रनवे पे दौड़ा रहा है, काफ़ी बोर कर दिया है। मुझे लगा आज भी मैं बाई रोड ही जाऊँगा डेली। नहीं, इस बार स्पीड बड़ी लग रहा है, इस बार उड़ जाएगी। ले भाई, उड़ा ले। एक तो बारिश है, वाह, इसकी वजह से मेरी 2 घंटे फ्लाइट डिले हुई थी, बट काफ़ी अच्छा लग रहा है। वाह, वी आर फाइनली इन देयर। वाह, बाय बाय लखनऊ, सी यू सून। बादल गाइस, आप फ्लाइट में जा रहे हो, अगर आप फर्स्ट टाइम जा रहे हो, कभी गए नहीं हो, तो प्लीज़ मैं एक चीज़ रिकमेंड करूँगा कि हेडफोन्स लाने मत भूलना। कान की गंदी हालत हो जाती है भाई, पूरा कान ऐसा लगेगा काम ही नहीं कर रहा है। वाह, सीनरी देख रहे हो ना भाई, ये टेढ़ा क्यों कर रहा है, डरा क्यों रहा है वो भाई। हेलो, देखियो ज़रा, ऐसे सीधा लेके चल ले भाई। देखियो, सीन दिखा रहा है मैं लखनऊ। हाँ भाई, देख लिया, चल सीधा कर ले। तो चलो देखते हो आगे लैंड प्रोसेस देखना अच्छा है। आज के लिए बस इतना ही। मेरी अगली वीडियो आने तक व्हाटएवर यू वांट टू डू मैन,
लाइक शेयर कमेंट करना मत